अस्सलामुअलैकुम पापा। वालेकुम सलाम। कैसे हो पापा? ठीक ठाक। पापा कल आपने कहा था कि आज आप हमारे साथ रेमेडी शेयर करोगे बच्चों के लिए। बिल्कुल मुझे याद है। वो ऐसी रेमेडी है कि बच्चे को मैसेजेस आ रहे थे कि हमारा बच्चा कमज़ोर है पढ़ाई में, वो कद उसका नहीं निकल रहा, ये वो जैसे इम्यूनिटी उसकी लो है, हाँ बीमार हो जाता है बार बार। हाँ, तो उसके लिए चाहिए कच्चे केले। कच्चे केले चाहिए उसके लिए पुत्र जी। उसको आप लोग बच्चे को आप लोग खिलाते हैं चाइनीज चिप्स, दिस एंड दैट, सारा जंक खिलाते हैं ना। जहाँ खिलाते हैं, तो आप उसको कच्चे केले मंगवा लें ये, ठीक है। और इसके चिप्स बनाएं। इसके चिप्स बनाने, चिप्स ठीक है। वो खिलाएं। इसका हफ्ते में 2 बार सालन। केले का सालन, हाँ, ये केले कैसे बनेगा? ये बन सकता है। अच्छा, मैं तो बहुत शौकीन केले का। लेकिन ये और हाई अल्लाह पोटेशियम है। अल्लाह अल्लाह ताला किसी को बीमारी न लगाए किडनी की। आमीन आमीन। मुझे किडनी की बीमारी है, वरना मैं तो सालन खाता बहुत अच्छा। ज़्यादा। सालन खिलाएं, चिप्स खिलाएं इसके ठीक है। बच्चों को। इसके साथ इतनी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी कि बुढ़ापे तक उसकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी बच्चे सही की। सही। उसकी हाइट, उसके जो इम्यूनिटी जो है सब उसकी स्ट्रांग हो जाएगी। स्ट्रांग हो जाएगी। दूसरा इसका ये है, अगर उसको नज़र लगती है, आपको नज़र लगती है, 6 केले हों या 12 केले हों, अपने सर पे करके मार या के। बच्चे के सर पे मार के किसी को सिक्का दे दें, या बाम जगह पे रख के वो पीछे मत देखें, वो चले जाएं। किसी चीज़ ने खा लिया तो उसी टाइम नज़र और तावीज़ सब कुछ हट जाएगा। दूसरा, खांसी, अच्छा, सूखी खांसी बड़े आदमी को लग जाती है, बहुत प्रॉब्लम होती है। अमरूद, अमरूद, ठीक है। ये अमरूद ले लें जो मामूली पका हो, बिल्कुल अच्छा। कच्चा ना हो, ये मामूली सा पका हुआ है। अच्छा, इसको जैसे बैंगन को आप आग पे जलाते हैं, अच्छा, जला के इसको, और इसको फिर ऊपर से छिलका हटा दें, ठीक है। जैसे भरते के लिए करते हैं। भरने के लिए ठीक करते है, हैं। और फिर इसको काट के ठीक है, और काला नमक ठीक है। उस पर मामूली से डाल के, सही। ज़्यादा नहीं कि मामूली से डाल के वो खा लें, आपकी वो खांसी खत्म। अच्छा, ये तो बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। हाँ, ये खांसी आपकी बिल्कुल खत्म हो जाए। जब पापा बीमार हुए थे, हम जिस डॉक्टर के पास जाते थे वो कहते थे ये सीरप्स मेडिसिन किडनी के लिए जहर हैं। तो इसीलिए पापा अब आप सबके साथ रेमेडीज़ भी शेयर करते हैं जिससे आप सबको फ़ायदा पहुँचे। फायदा। अच्छा, दूसरा, ये तो मेरी वाली चीज़ है, तो खैर मुझे किडनी स्टोन्स का प्रॉब्लम नहीं है, मुझे वो सिस्ट का प्रॉब्लम था। ये है किडनी स्टोन, ठीक है। जिसको स्टोन्स होते हैं बीच में सही। किडनी में। केले का दरख्त होते हैं, किसी के घर में भी होंगे, बिल्कुल। लगे होते हैं। केले का दरख्त ऊपर से काट दें, जमीन पे लगा हो, ठीक है, निकालना नहीं है उसको जमीन ठीक से, है। उसको ऊपर से काट दें। उसको काट के उसका गूदा अंदर से निकाल दें, सही। थोड़ा सा गूदा निकाल के, उसमें केले के दरख्त से गूदा निकाल के, और उसमें मेथी दाना और ज़ीरा 1-1 चम्मच ठीक है डाल के, वो केले का जो चौड़ा पत्ता होता है ना, जी। उसको ऊपर रख के उसको बांध दें, अच्छा, कवर कर दें, ठीक है, और उसको 24 घंटे के लिए छोड़ दें। मतलब आपने जैसे दोपहर के टाइम काट दिया, उसमें ज़ीरा और मेथी दाना डाल दिया, और केले का वो पत्ते के साथ उसको कवर करके बांध दिया, और चले गए। रात 24 घंटे गुजर गए, रात गुजर गई, उसकी सुबह जब आप आएंगे, वो पत्ता हटाएंगे, उसमें पानी जमा हुआ होगा। अच्छा, वो पानी आपने
छान के वो पानी पीना है। अच्छा वो पानी आपने पीना है, आपकी किडनी के स्टोन खत्म। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। किडनी की ये स्टोन की बीमारी आपकी ख़त्म हो जाएगी। ये आप ट्राई करें और फिर हमें बताएं। जी, हमें मैसेज करें, हमें रिव्यू बताएं कि कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा। और दूसरा, कल के लिए तैयार रहें। गौस पाक साहब की जो वजीफा वो उसके लिए तैयार रहें। इंशाअल्लाह बहुत मुजर्रब जलाली वजीफ़ा मैं आपको दे रहा हूँ एज ए गिफ्ट, अच्छा माशाल्लाह। और वो आप करें इंशाअल्लाह। जिस काम के लिए करेंगे वो अल्लाह वो काम करेगा बेशक बेशक। इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह पापा, जज़ाकल्लाह।